that way, buried them. फोटो नहीं इसमें कुछ वीडियो होता है ये लगा ना मेरे को हाँ May I have your attention, please? Yes. This afternoon, what do you have? And may I begin by sharing with you that this warm association of Tapsi along with Murmur. Although we understand that Tapsi is this celebrated figure as a strong voice of a peer association with the author, which goes back right up to 2018, and she believes, she follows, and she trusts the consultancy and the warmth of that association which has built up through the years. They have something in common as a denominator, they are both game changers. Very dynamic pair, and certainly when it comes to fitness and health, they are changing the narrative for everyone around. So thank you very much, Murmur, for your contribution. Thank you very much, Tapsi. But firstly, I'm also going to share with you a few words about Murmur Ganeriwal as an author. Thank you.
under that skin. But for the moment, a very special guest is Taap Singh to share with us your association on this journey, maybe the workshops, maybe the consultancy, and finally your growing this afternoon once again like always. So let's hear from you. Thank you.
know, most of you may not have, but to get the very special glimpse, we've got a bigger than life, larger than life Scientifica, all you know, which we're going to unwrap to the hands of Darcy and all the beautiful people. Could we request our ushers to please bring the book right at the front. And maybe have the honor of having Darcy. Unveiling of the largest life book. And here's presenting to you Yuktahar, the belly and brain guy. May I have you putting your hands together and let's celebrate it with a loud applause, please. Thank you very much. Congratulations to you, Manoj. All the very best. Just a few moments for a photo opportunity for our friends from the media, and we'll continue with our conversation. For those of you who are just joining us out here in the store, we're presenting to you the unwrapping and unveiling of Yuktahar, the latest book, The Best in Belly and Brain Diet. Congratulations to the author, Bourbon, Kaneri Wal, the publisher, Penguin Books, as well as a couple of you in association with Crossword Bookstores. And friends, we now have the segment and very special opportunity to have you being part of our interactive afternoon, to be engaged with your questions and queries, and those of you readers who are here with us who would like to know more about good diet and of course keeping the balance with your. Thank you.
Introduction and the question.
love your work and your work in the past. I'm asking this question on behalf of my daughter, but she's too shy to ask. But she thinks that by eating less or not eating, you actually can remain fit. Explain to her. Please explain to her. But she's too little to read that book. Oh, but she continues. Thank you.
then after this holiday where I ate for 3 days a lot and I went to work out for the first day, I didn't work out for a week and I ate cake and ate. And I checked after the 3 days and the weight scale was in the holiday, I said, let me see what I'm feeling is good. And I was 16.5 kg. I was 1.5 kg actually lesser than what I was when I was working out a lot. So please don't go by this. Basically telling you don't go by weight scale, go by how you
some of them from the media would like to have a personalized 1:1 interaction, which we will do right now immediately post the event. But may I take this opportunity once again, for those of you who would like to have your copies personalized and have them signed, we'll be having some space and time to have Momon also sign the copies. But on behalf of each one of you, on behalf of Crossword, Chopper Stop and Penguin Books, let's say a big thank you to our very special guest, Tarun Singh, for joining us. And my comments, जैसे करना करना ज़्यादा सुंदर लग रही है करके कंपेयर में। और तो बताइए कि क्या क्या ऐसा कुछ खाती हैं जो डे बाय डे सुंदर दिखती जा रही है? वो आप बुक पढ़ लो, उसके अंदर पूरा डिटेल में लिखा है कि पहले क्या खाती थी, फिर क्या चेंज किया, उसके बाद अभी क्या खाती हूँ, पूरा प्लान आपको दिखेगा। बट मैं अच्छे से खाती हूँ और काफ़ी खा लेती हूँ। वाह, आप बताइए कि तापसी जी यहाँ पर हैं, एसोसिएशन कैसा रहा, एसोसिएशन तापसी जी के साथ में कैसा रहा एक्सपीरियंस तापसी जी के साथ? एक्सपीरियंस कैसा रहा, मतलब एक्सपीरियंस तो मेरा इनके साथ चल ही रहा है, इंशाल्लाह कभी ख़त्म ना हो। बट आई मीन बहुत इंग्लिश साथ साथ कुछ भी हिंदी इंग्लिश तो तापसी मेरी पहली क्लाइंट थी फ्रॉम द इंडस्ट्री, बॉलीवुड इंडस्ट्री से मेरी वो पहली क्लाइंट थी, तो पहला हमेशा जो होता है बहुत स्पेशल होता है। So, वैसा ही रहा है हमेशा से, वेरी स्पेशल बॉन्ड। मैं जो भी काम करती हूँ मुझे एक सपोर्ट फील होता है, आई फील दैट शी ऑलवेज सपोर्ट्स मी एंड शी इंस्पायर्स मी, लाइक शी इंस्पायर्स अ लॉट ऑफ वुमेन एंड लॉट ऑफ मेन ऑल्सो। बट यू नो, सो वैसा ही रहा है कि वो हमेशा इंस्पायर करती हैं, सपोर्ट करती हैं मेरे हर काम को। और मैं कुछ भी करूं तो जैसे हम कुछ अच्छा करते हैं, चाहे वो छोटा सा ही कुछ अचीवमेंट हो, हम अपने फैमिली को तुरंत जाके बोलते हैं, वैसे ही मैं हमेशा इनको एक मैसेज करती हूँ, जो मैं सबको नहीं करती हूँ बट मैं इनको हमेशा करती हूँ। बिकॉज मुझे ये यू नो हमारे एसोसिएशन से यू नो ये एक वाइब आता है ना, दैट आई नो कि शी ऑलवेज़ यू नो विशेज़ वेल फॉर मी, कि हमेशा मेरे लिए अच्छा चाहती हैं, खुश होती हैं मुझे ग्रो करता हुआ देख के। सो दैट इज़ द रीज़न कि मैं हमेशा इनको एक बताती हूँ, बिजी स्केड्यूल के बीच में एक मैसेज छोड़ देती हूँ कि मैंने ऐसा किया है, शी इज़ ऑलवेज़ वेरी हैप्पी। इन दिनों जब भी शूटिंग पर रहती हैं आप तो कितनी भूख लगती है तापसी जी एंड क्या क्या खाती हैं? जब मैं शूट पर होती हूँ मैं वहाँ का जो लोकल खाना होता है उसके उसका मील प्लान बना के मुझे मिलता है। तो अगर जैसे मैं बताया मैं लखनऊ में थी तो मैं वहाँ पे बास्केट चाट भी खा रही थी, मटर की चाट भी खा रही थी, मटन बहुत खा रही थी वहाँ पे मैं। जब मैं जयपुर में थी तो वो उसमें तो दाल बाटी चूरमा उधर भी था ना, हाँ वहाँ जयपुर में थी तो उधर खा रही थी वो दाल बाटी चूरमा उधर। वो देख के काफ़ी लोग सोचते ये क्या डाइट प्लान हुआ, बट आई थिंक मुनमुन का ये मानना है कि जहाँ पर हो, जैसे वेन इन रोम लिव एज रोमन्स, तो वो वाला हिसाब है, जहाँ पर आप हो उसके वेदर वहाँ पे लोकल क्या फूड है वो खाना चाहिए, जो वहाँ की लोकल प्रोड्यूस है, वहाँ से जो फ्रेश बनता है, जो वहाँ का सदियों से बनता आ रहा है वहाँ पे खाना, वो खाना चाहिए। तो मैं ये सब डिपेंडिंग अपॉन वेदर क्या चल रहा है और कौन से एरिया में गई हूँ शूट करने, उस हिसाब से मैं मेरा डाइट प्लान बनता है। इतना सब कुछ खाती है, इसके अलावा भी इतना फिट रहती है तापसी जी? अच्छा खाना खाती हूँ ना मैं, मतलब ये सब क्या खाते हो वो डिपेंड करता है, या मतलब ये जो मिथ है ना, ऑब्वियसली प्रोसेस्ड फूड खाओगे अगर बहुत ज़्यादा दिन रात तो ऑब्वियसली दैट्स नॉट गोइंग टू वर्क। तो वो अगर आप जो नॉर्मल हमारा खाना बनता है, जो मतलब सदियों से बनता आ रहा है, जिसको लोग अब फैंसी फूड के लिए उन्होंने छोड़ दिया उसको पीछे, तो वो खाओगे तो फिर ऑब्वियसली वेट बढ़ेगा। सी जो खाने में डाइवर्सिटी होती है, डाइवर्सिटी मतलब कि हम जितनी ज़्यादा वैरायटी खाएं खाने में उतना हमारा गट स्ट्रांग होता है और हेल्थ अच्छी होती है। अब इनके डाइट में डाइवर्सिटी लाने का मुझे ये बड़ा अच्छा तरीका मिला, क्योंकि ये ट्रैवल बहुत करती हैं, ऑलमोस्ट लाइक हाँ 12 महीने में 10 महीने तो बाहर ही होती हैं ये, तो मेरे लिए बहुत अच्छा एक यू नो एक अपॉर्चुनिटी मिली मुझे कि जब जब ये ट्रैवल करे तब तक मैं इनका प्लान चेंज करूँ, वहाँ की चीज़ें डालूँ। तो इससे क्या होगा कि इनका जो हेल्थ है, इनका जो गट है, वो एक्सपोज होता है एक बहुत वैरायटी ऑफ फूड से, जिससे हेल्थ बनती ही है, हेल्थ ख़राब नहीं होती है, फिटनेस आता है, फिटनेस जाता नहीं है। तो वही यू नो इनके साथ मैं ट्राई करती हूँ, एंड द फैक्ट इज़ कि ये इन्जॉय करती हैं उस खाने को,
जितना मतलब मैं ट्राई किया मैंने सब तरह का लोकल खाना सब उधर आप देहरादून ना जब आप ब्लर ब्लर की शूट कर रहे थे तो भांग की चटनी भी दी थी मैं भांग की चटनी मैंने कहा आर यू श्योर मतलब मैं भांग की चटनी खा सकती हूँ कि मतलब कुछ अजीब इफेक्ट तो नहीं होगा उसका तो वो भांग की चटनी बकायदा खाई है मैंने काफ़ी व्यूज एंड हेम्प सीड्स बोलते हैं उसको इंग्लिश में जिसका काफ़ी वेस्ट में यू नो फोबिया मतलब नॉट फोबिया फोबिया इज़ अ रॉन्ग वर्ड वेस्ट में बहुत क्या क्रेज़ है कि हेम्प सीड्स बहुत न्यूट्रिशियस है ये है वो है हमारे यहाँ हम उसको भांग ऐसे ही मतलब हमारे लिए सिर्फ होली के टाइम याद आता है चले जाते थे मिशन इम्पॉसिबल के बाद कुछ कहेंगे आज रिलीज हुई है मुझे भी अभी मैं आज सुबह यहाँ पे उठ के आ गई हूँ वर्कआउट वगैरह करने के बाद तो मुझे पता नहीं है अभी क्या स्टेटस है अभी जाके वो उसकी प्रोड्यूसर से बट आई एम डूइंग अ स्पेशल अपीयरेंस इन दैट वो तीन बच्चों की कहानी है तो मुझे बहुत प्यारी लगी कहानी तो मेरा मन किया उसका हिस्सा बनने का जब मुझे ऑफर हुई तो आई एम बहुत ही सुंदर लग रहे हैं आप साड़ी में एंड लाइक डिफरेंट हेयर स्टाइल थैंक यू थैंक यू बहुत ही सुंदर तो कुछ कहेंगे आप नहीं ये तो भाई के बारे में आई विल जस्ट क्रेडिट देव की यार शी स्टाइल्स मी रियली वेल और जो मेरा हेयर मेकअप करते हैं वो मतलब दे मेक श्योर जो मुझे सूट करता है वो करते हैं और जब अच्छा जब मुझे सूट करता है तो मुझे अच्छा लगता है थैंक यू सो मच थैंक यू गुड लक